producers of the show. Karan, Viraj, please join us at the podium, perhaps. Introduce your cast as well while you're at it. It's very inspiring to see this, and I think thank you, Anuj, for taking us through all of this. So firstly, this is our first collaboration with Zee, such content which is different, and it's also very socially relevant. So we must say that, and must thank Zee for being so supportive in doing all of this. The concept actually is our creative producer, Nitin Mali, who's sitting right there in front of me, who is work day in and day out, till today, and is of course going to be doing it tomorrow, day after, and throughout, to make this beautiful show come to life. It was just a very small idea that, we all discussed long time ago, and how it evolved into becoming such a relevant subject. It's really brilliant how the story has evolved. I really hope all of you enjoy watching this show because it's very, very special. Kajal, who is standing right there and has just amazed us by her beautiful performance. She's done a brilliant job in the show, and you all are going to enjoy her performance. I hope you all do, and I'm sure you all will. सपने आंखों के बिना देखे जा सकते हैं लेकिन पूरे भी हो सकते हैं और ये आपको शो देखकर ही पता चलेगा जो I'm sure आप सबके सपने हैं है कि नहीं सबके सपने हैं या नहीं है कोई रिप्लाई नहीं कर रहा सबके सपने हैं राइट और आंखें हो या फिर ना हो या सर्कमस्टेंसेस सबकी अलग अलग होती हैं और वो सब सर्कमस्टेंसेस को हटा के अगर हम देखा जाए वो सपना पूरा करना वॉट इज इम्पोर्टेंट और वो हमारे शो में जरूर जो कंटेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें आपको दिखेगा आई'd लाइक टू थैंक वीरू सर हुज डन अ ग्रेट जॉब विद द स्टोरी वो पढ़ते पढ़ते एक्चुअली आंसू नहीं आते एक्चुअली होप आती है लोगों को लगता होगा कि ये ऐसा शो है कि आंसू निकलेंगे बिल्कुल भी नहीं ये ऐसा शो है जो देख के लगेगा यार अरे मैं क्या कर रहा हूँ आई नीड टू बक अप इन लाइफ एंड शशांक सर हुज shot it so well and Nishank who's our DOP who's also shot it very well and of course Shefali bolna padega jo matlab hamare edit se seedha aayi hai idhar and rest of the cast all of them yeah we'd now like to have a little bit of a conversation with our cast let me start with talking about Rohit who better than the producers to talk about who is who's going to, all the girls are going to be looking at him and I hope all of you are going to be excited and are tumko yahan se bhi nahi sunai de raha acha tareef sunai nahi de rahi aur hamari jo kajal hai uske bare mein to kuch bolne ki zarurat hai nahi because I'm sure aapne sari performance dekh ke you already know and Rochak who's actually one of my favorite characters he is going to charm everybody each and every person because just look into his eyes when you walk. Kajal ke bare mein kuch nahi kaha what is it that attracted you all to your respective roles let's start with Rohit hi guys hi okay to sabse pehli cheez jab maine is role ke liye audition kiya tha and it's like it's a never seen before content abhi tak kahin dekha nahi gaya and jo mera character jo mujhe briefing mili thi it was exactly like me jaisa main hu real life mein itna disciplined new itna focused new lekin character ko play karte karte I'm sure ho jaunga and to because puri story jo thi kajal ka character jo rochak ka character tha sab kuch all in all it was just amazing so it just grabbed my attention and I'm really grateful and thankful to the producers and that they chose me for the part and yeah I would really work hard now I'm genuinely working hard and focused thanks all the best Rohit Megha aap se sunte hai Kajal ke bare mein tell us a little bit about your role what made you used to be an engineer before this right and a blogger right acting kaise hua so Since childhood I've been into academics मैं पढ़ाई भी बहुत अच्छा करती थी और मैं डांसर थी तो मैं दोनों बैलेंस करती थी पढ़ाई एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज
So that's how I grew up. My entire schooling was, I was coming first in school, and I was also doing well in dancing. I did my master's in Bharatanatyam. I performed at Shah Magdawar and all of that. And as I grew up, I always wanted to educate myself. That was my priority. I wanted to complete my education. So since science was my inclination, I became an engineer eventually. But again, because I had an injury in between, so I had to take a break from dancing. So that was a few years that I didn't dance at all. But there was this hollow. मुझे कुछ तो खाली सा लग रहा था कि कुछ तो और करना ही पड़ेगा, अब डांस नहीं कर पा रही हूँ. तो दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड ब्लॉगिंग. मैंने ऑलरेडी, मुझे एक जॉब मिल गया था कैंपस प्लेसमेंट पे, तो फिर मैंने ब्लॉगिंग शुरू की अराउंड माय फोर्थ ईयर ऑफ इंजीनियरिंग. एंड दैट वेंट रियली वेल, थ्री एंड अ हाफ ईयर्स आई थिंक. टिल नाउ आई वॉज ब्लॉगिंग. बट व्हाइल आई वॉज डूइंग माई जॉब, आई रियलाइज दैट दिस 9-to-5 थिंग इज नॉट मेंट फॉर मी. I wanted to get back to my... I want to get back to 9 to 9. But I realized that I wanted to become a full-time actor. And that's how I started. Kajal se kya relate? What made you take on this role? This role, yeah. So I was, to be honest, not very keen on doing television initially. I was only auditioning for web series and ads. I just wanted to start gradually. But when I got called for this audition and I read the character's description, it was so fresh and there was something so optimistic about the character that I got attracted instantly. I didn't even think twice. I said, yes, I'm coming to audition for this character. And I think that was one of my best decisions ever. And, truly. So it's just a beautiful character. It's so unlike usual television series that we watch. It's so fresh, it's new, and I really get attracted to stories that have meaning, to anything that has meaning. I think as humans, we always derive meaning from things, and this is a beautiful story. And it's not just about a girl who's going blind. It can be relatable to anybody, because any time in life, anything can go wrong. And how do you fight back and, you know, get determined to achieve all your dreams? Is that beautiful journey, and I'm so glad to be a part of this. Well said, Megha. Shoaib, aap se sunte hai. Rochak is a very different character, yeah. Right? What is it that attracted you to the role? Very firstly, main Rochak jaisa bilkul nahi. Meri personal life mein, I'm very quiet, calm, a good listener. And Rochak aisa hai ki wo kisi ko bhi muh pe kuch bhi bol deta hai. And uska apna hi tarika hai zindagi jeene ka, because he's a writer too. एंड तो पहली चीज़ तो ये थी कि मुझे कुछ अलग करने को मिल रहा था. आई वॉज अबाउट टू डिस्कवर समथिंग अबाउट मी माई सेल्फ, दैट हाउ विल शोएब बी इफ इज रोचक. तो दैट एक्चुअली अट्रैक्टेड मी टूवर्ड्स द कैरेक्टर. एंड फिर उसको प्ले करने में एंड उसकी चीज़ें बनाने में बहुत मजा आया कि हाउ विल ही स्टैंड, वो कैसे घड़ी पकड़ेगा, क्या करेगा. इट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर मी. ही हैज एन इनक्रेडिबल सेंस ऑफ ह्यूमर. या तो जो पर्सनल लाइफ में नहीं है. तो जब रोचक के कैरेक्टर में आता हूँ या वो जब स्क्रिप्ट मिलती है एंड जब शशांक सर डायरेक्ट करते हैं तो वो कुछ अलग ही, यू नो, इट क्रिएट्स मैजिक, डिफरेंट मैजिक द वे ही वर्क्स. एंड सो द दिस कैरेक्टर वाज दिस हाउ इट वाज इंटरेस्टिंग टू मी. एंड द स्टोरी, द वेरी फर्स्ट थिंग इज स्टोरी के जैसा कि करण सर ने बताया कि इट्स नॉट ओनली दैट यू विल क्राई दैट समवन इज गोइंग ब्लाइंड और दिस और दैट, इट विल गिव यू होप, इट विल इंस्पायर यू. सो काजल इज नॉट कमिंग टू यू नो ओनली जस्ट फॉर लाइक नॉर्मल सोप्स लाइक यू आर क्राइंग सिटिंग, बट दिस विल गिव होप नॉट ओनली टू गर्ल्स, टू किड्स, टू ऑफ एनी एज. ओके, कि मैंने, मेरे पर्सनली ऐसे बहुत दोस्त थे जब मैं भी मुंबई आया था, तो इट वॉज अ टफ जर्नी, इट वॉज नॉट ईजी. तो काफी लोग क्विट कर गए एंड चले गए. तो दिस थिंग कैन एक्चुअली गिव होप टू दोज काइंड ऑफ पीपल हु आर अबाउट टू क्विट और या जो क्विट कर चुके हैं लाइफ में, दैट यार कम ऑन, जैसे हम देख सकते हैं और देखने के बाद अगर कोई ब्लाइंड होता है तो वी कैन अंडरस्टैंड हाउ इट इज. इट इज लाइक यू नो किसी ने आपको एक छोटे से कमरे में बंद कर दिया, बाहर नहीं जा सकते कभी. एंड सो जब ऐसा किसी के साथ होता है, स्टिल शी इज सो मच यू नो मोटिवेटेड टूवर्ड्स लाइफ दैट वो she'll do wonders in her life. तो ये किसी को भी hope दे सकता है. तो this was the thing which attracted me towards the story.
and that character ke liye to it was this. So this is how I was. Thank you, Shoaib. You're welcome. Guys, we now move into the Q&A. And can we please have the chairs back up on stage so that we can... I'm sorry, I can't see you. Yeah. Oh, okay. किस तरह की तैयारियां करनी पड़ती क्योंकि ये अलग सा रोल है एकदम ही डिफरेंट है और फिल्में तो बहुत हमने देखी है सीरियल के अंदर और सीरियल का एक्टिंग सीरियल के अंदर जो है बहुत फास्ट काम होता है तो आपको किस तरह से खुद को तैयार करना पड़ा था जी तो काजल जो है शुरू से शी इज नॉट लॉस्ट हर आईसाइट वो एक बहुत ही बबली खुश लड़की है जिसके लाइफ में कुछ ऐसा फोकस नहीं है कि यही प्लान है यही करना है ऐसा कुछ उसने सोचा नहीं है तो वो जो मन में आता है वो करती है जिंदगी जहाँ ले जा रही है वहाँ चलती जाती है लेकिन मेरे लिए वो पार्ट भी जरा सा मुश्किल था बिकॉज एज मेघा आई एम नॉट दैट एनर्जेटिक एंड लाउड एंड यू नो बबली बाय नेचर सो टू फाइंड दैट एनर्जी वॉज ऑल्सो डिफिकल्ट फॉर मी इनिशियली सो आई वॉज प्रिपेयरिंग वेन एवर I have to feel happy. I decided I have to take it up a notch. I have to be happier. So even those smallest emotions, I have to, I wouldn't say exaggerate, but feel it more. Because I think in real life also, hum jeete nahi hai khulkar. Agar khushi ho to bhi, khul ke khush nahi hote hai. Sab dab jata hai kahin na kahin. To Kajal aisi hai ki wo free hai. Usse koi bandhan nahi hai. Wo free hai. So even that was a bit challenging for me initially. तो पहले उस पर वर्क किया तो अभी शो में फिलहाल शी इज नॉट लॉस्ट हर आईसाइट इट्स डेवलपिंग बट हैविंग सेड दैट प्लान्स है आगे मैं बीच बीच में कभी कभी मैं ऐसे एक्सरसाइजेस कर लेती हूँ कि आंखें बंद करके कुछ एक्टिविटी करने की कोशिश की तो एकदम से पैनिक फील हो जाता है कि कुछ समझ में नहीं आता है जिस जो चीज़ें हमें बचपन से पता है वो भी ठीक से समझ में नहीं आती इतनी बड़ी बात है नहीं देख पाना डांस करोगे आंखें बंद करके बैलेंस चली जाती है बहुत कुछ होता है तो ये छोटी छोटी चीजें रजिस्टर करके उसे इनकॉर्पोरेट करना इट्स अ डेली एक्सरसाइज मैं अभी भी शुरू ही है वो मैं सोचती रहती हूँ बीच बीच में एंड हैव यू ट्राइड ब्रेल लैंग्वेज एज वेल सॉरी ब्रेल लिपि अभी वो जोन में तो गया नहीं है नॉट बिकॉज इट्स अ वेरी वेन एवर अ पर्सन लूजेज आई साइट इट्स अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क क्योंकि नॉर्मल चीजें भी सेंस कर पाना वो स्टिक यूज करना भी एक बहुत बड़ा स्किल है उसमें भी बहुत प्रैक्टिस लगती है तो वो धीरे धीरे ग्रेजुअली वी आर टेकिंग इट स्लोली यस सो हेलो रोहित मेरा सवाल आपसे ये है सस्रेकाल पाजी सस्रेकाल जी अक्सर देखा गया है कि बिना आंखों के बड़ी बड़ी पोस्टों में हर फील्ड में लोग पहुंच चुके हैं तो आप किस तरह के चैलेंजेस फेस करें क्या प्रदर्शन दिखाने जा रहे हैं क्या क्या मतलब तैयारियां हैं आगे के लिए फर्दर आप क्या चैलेंजेस ओके मेरा पर्सनली जो कैरेक्टर है वो एक डांसर प्ले कर रहा है ही लव्स टू डांस नॉट इन रियल लाइफ बट सीरियल में जो शो कर रहे हैं हम जो मेरा कैरेक्टर है उसको डांस बहुत पसंद है ये मुझे बोला गया जब मैं सिलेक्ट हो गया उसके बाद तो जैसे ही मुझे पता चला कि मुझे डांस करना पड़ेगा तो मैंने उस दिन के बाद से डांस क्लास ज्वाइन किया and I'm just every day after my workout I go for my dance class wahin pe gym mein and mehnat har ek field mein aapke field mein hamare field mein har ek field mein mehnat hai and if you want to be on the top to aapko mehnat to definitely karni padegi and it's my character says particularly says ki you have to work hard there's no going back you have to be focused you know your goal aapko apna goal pata hai life mein aur kuch bhi karna hai क्विट करने के अलावा सारे ऑप्शंस अपना लेने एंड बस क्विट नहीं करना है और अपने गोल तक पहुंचना है एंड मैं वही करता आया हूं अभी तक एंड या दैट्स इट या हेलो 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 हाय या या मेरा सवाल आप सभी से है जो भी आंसर देना चाहे तो दे सकते हैं कि अभी शोज जो बनते हैं मेन उसमें जो टारगेट होता है कि जैसे अभी यहाँ पे दिखाया है कि हीरोइन की आंखें चली जाएगी हीरो की क्यों नहीं जाती है इसका भी रीजन मुझे मैं पूछना चाहूँ हीरो की आंखें क्यों नहीं जाती है हीरो के जागे हीरो की आंखें क्यों नहीं जाती शोज में या जो भी चीजें होती है तो वुमेन को ही लेकर के बनाया जाता है टारगेट किया जाता है क्यों इसका रीजन क्या है कि ऑडियंस जल्दी कनेक्ट होगी कि लड़की की आंखें गई तो फिर वो ये चीजें अचीव कर रही है लड़के की क्यों नहीं जा सकती है लड़कों पर क्यों नहीं बेस्ड होकर बनाया जा सकता है मैं सही बोल रहा हूँ तुम्हारे साथ उस पर हाँ यार लड़कों की भी जानी चाहिए आंखें यार लेकिन अब यार आंखें लड़के की जाए या लड़की की आंखें गई हैं यार
लेकिन आंखें जाने के बाद भी कोई बंदा इतना फोकस्ड है, इतना सिर्फ हमें इससे ये नहीं कि इसकी आंखें गई उसकी आंखें गई, वो बंदा आंखें जाने के बाद इतना फोकस्ड है, इतना ड्रिवन है लाइफ में कि जो उसको गोल है, जो अचीव करना है, जो सपने हैं वो अचीव करके रहेगा। तो यार आंखें होने के बाद भी लोग अपने सपनों तक नहीं पहुंच पाते यार। अच्छा एक मूवी भी आई थी लफंगे परिंदे, लफंगे परिंदे हाँ, तो दीपिका पादुकोण की, उसमें भी उनकी भी आंखें चली जाती है। दीपिका की सिर्फ वही फिल्म है जो मैंने नहीं देखी है, बाकी सारी फिल्म्स देखी। तो उससे भी कहीं ना कहीं कनेक्टेड है, मतलब ये शो वहां से कहीं कुछ लिया गया है चीजें नहीं नहीं अडॉप्ट की गई? नहीं नहीं आई थिंक इट्स अ वेरी ओरिजिनल कॉन्सेप्ट एंड हमारी मेगा रे ने दीपिका से भी अच्छी एक्टिंग करी है इस शो में। नो आई डिडंट से दैट, मैं बोल रहा हूं यार मुझे पूरा फेथ है, कॉन्फिडेंस है, इन्होंने एक्चुअली बहुत अच्छा परफॉर्म किया। हेलो हेलो हेलो, मेरा सवाल मेगा से है, टाइटल के बारे में कुछ बताएंगे, दिल है जिंदगी? जी जी तो जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही कहा था कि काजल बहुत एंथुजियास्टिक है, बहुत जोश है उसमें, खुल के जीती है, कुछ इतना सोचती नहीं है, प्लान नहीं करती कि ये करना है वो करना है, जैसा दिल किया वैसे ही करती चली गई। तो वो बहुत कुछ करती है, मल्टी टैलेंटेड है, वो ड्राइंग भी कर लेती है, थोड़ा पॉकेट मनी कमाने का मन किया तो फोर्ट पर जाके गाइड बन जाती है, टूर गाइड बन जाती है, टूरिस्ट को घुमा फिरा कर थोड़े पैसे कमा लेती है, मॉम को बेकरी में हेल्प भी करती है और डांसर भी है। और जब भी मन में जो कुछ प्लान नहीं होता, जब कुछ बताया कि ये करना है और अगर दिल उस पर आ गया तो पूरी जान लगाकर वो कर लेती है। तो बेसिकली बहुत डिटर्मिंड है, ऑप्टिमिस्टिक है, पैशनेट है जो भी करती है उस चीज के बारे में, पर फोकस की थोड़ी कमी है, मस्ती खोर सी है, थोड़ी पागल सी है, बट दिल की अच्छी है, जिद्दी है। हेलो मेरा सवाल प्रोड्यूसर से है जो प्रोड्यूस कर रहे हैं, पहले तो उनको कॉन्ग्रेट्स, इतना अच्छा आइडिया डेवलप किया उन्होंने, मोटिवेटेड है, पॉजिटिव है। ये टोटली आपने जो आइडिया उठाया है आंखों की रोशनी जाना, मतलब ये टोटली बेस्ड कमर्शियलाइज है या आप उन लोगों के लिए भी कुछ करोगे जिनकी ऑलरेडी आंखें नहीं, या कुछ उनके लिए ऐसा जिंदगी में हादसे हो जाते हैं उनकी आंखें चली जाती हैं? सॉरी आपका क्वेश्चन समझ नहीं आया, आप फिर से। मैं रिपीट कर देता हूँ, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, ये आपका जो आइडिया है ये टोटली कमर्शलाइजेशन है कि आपने पैसे कमाने हैं? ये देखो तो ये टोटली कमर्शलाइज बेस्ड है कि पैसे कमाने के लिए है, या ऐसा आइडिया है कि आप कुछ ब्लाइंड पीपल के लिए कुछ करोगे जिनकी आंखें नहीं है? ये आइडिया जो है ये बिल्कुल ऐसा कुछ यू नो ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ये आइडिया है कि हमें अपने जो यंगस्टर्स हैं उनको ये बताना है कि जो भी सपना देखता है आंखों या आंखों के बिना देख सकते हैं, इसमें कुछ पैसों का तो मतलब सवाल ही नहीं है। दिस इज ओनली अबाउट टीचिंग पीपल हाउ टू ड्रीम, दैट्स द आइडिया। ओनली कार सेवा? सॉरी मैं क्या, कार सेवा? कार सेवा होता है सोशल सर्विस। सोशल सर्विस? अरे हम प्रोडक्शन के बिजनेस में है, यहाँ पे हम सोशल सर्विस की बात क्यों कर रहे हैं? इसीलिए मैं पूछ रहा हूँ कि आपको अगर इसमें अच्छा प्रॉफिट होता है तो इसके लिए आप ब्लाइंड पीपल के लिए कुछ करेंगे इन फ्यूचर में जाके? जब प्रॉफिट होगा तब आप आना, फिर हम डिस्कस करेंगे। शोएब दिस साइड, शोएब मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि जैसे मेघा ने इंजीनियरिंग छोड़ी उसके बाद वो एक्टिंग में आई, क्या आपने भी पहले कभी कुछ और बनने की सोची थी उसके बाद आप एक्टिंग में आए? बिल्कुल सही सवाल किया आपने, बहुत लंबी स्टोरी है बट शॉर्ट में बताता हूँ। देखिए कि सबसे पहले मैंने शुरुआत की थी मेरे एज एन आर्टिस्ट, मुझे आर्ट के अलावा कुछ आता नहीं है सीरियसली, तो डांसिंग से शुरू किया था, आई स्टार्टेड विद डांसिंग। 3 साल मैंने डांसिंग किया, परफॉर्म किया बहुत जगह, फिर डांसिंग से आई स्विच टू सिंगिंग। सिंगिंग वॉज समथिंग विच आई वॉज वेरी कनेक्टेड टू, आई लर्न, I performed with many rock bands and I performed on channels and everything. So, uske baad mein, I was like, I realized that I was not satisfied. Main khush nahi tha. Jo main kar raha tha, mujhe karna hai art mein hi kuch, but mujhe samajh bhi nahi aata. Meanwhile, one of my friend, jo ki theater mein plays wagera karte the, unhone apne ek, wo ek play kar raha tha, to usne mujhe bulaya, ke aake rehearsals dekho. To I went there, maine rehearsals dekhi. तो रिहर्सल्स देखते वक्त आई डोंट नो वाई बट जैसे सब लोग इमोशंस, दे वर प्लेइंग विद द इमोशंस, नहीं है उनको रोना नहीं है बट इमोशंस सब हो रहा है वहाँ पे, तो आई वॉज गेटिंग अट्रैक्टेड टू दैट थिंग। तो मैंने उनसे, जो डायरेक्टर थे उनसे पूछा कैन आई एक्ट, तो उन्होंने मुझसे कहा नहीं एक्टिंग से अभी तुम बहुत दूर हो। तो उन्होंने कहा कि आप बैक स्टेज कर सकते हो, तो मैंने बैक स्टेज किया उनके साथ।
आफ्टर डूइंग दैट बैक स्टेज, एक ऐसा वहां से निकलने के बाद, वो प्ले देखने के बाद, कोई एक चीज थी जो मैं वहां से साथ में लेके निकला था. सो दैट वॉज समथिंग दैट आज मैं यहाँ पे बैठा हूँ. सो स्टार्टेड विद डांसिंग, सिंगिंग, देन दिस वॉज अ थिंग विच आई वॉज ऑलवेज वॉन्टेड टू डू. एंड उन दोनों चीजों ने, डांसिंग एंड सिंगिंग ने, मुझे एक्टिंग में बहुत सपोर्ट किया. तो दिस इज व्हाट आई डिड. हेलो, मेरा सवाल प्रोड्यूसर से है, दोनों प्रोड्यूसर से. सर यहाँ पर जी, सर ये आपको इस स्क्रिप्ट पे, आप पे भरोसा नहीं था क्या, जो आपने दोनों हीरो को आपकी जगह ले ली? सर आप भी हीरो से कम नहीं लगते, बोला दोनों. आप पे भरोसा नहीं था कि आपने दोनों उनको, क्या उनका सपना पूरा करना था? सर हम इन लोगों के जैसे एक्ट नहीं कर सकते ना, तो वो थोड़ा वो है, एक्टिंग आनी चाहिए, वो सबसे जरूरी है. हेलो, माय क्वेश्चन टू प्रोड्यूसर्स, क्या इसमें नेत्रदान का भी मैसेज दिया जाएगा? सॉरी, विल इट कन्वे द मैसेज ऑफ नेत्रदान, आई डोनेशंस? उस बारे में हमने अभी कुछ सोचा नहीं है, बट थैंक यू फॉर द सजेशन इन एनी केस. थैंक यू. Do we have any further questions, guys? Yes, yes. ये मेरा सवाल मेघा से है, ब्लॉगर मेघा से कलाकार काजल तक का सफर, इसमें कौन सा चैप्टर आसान है? सॉरी, उसमें कौन सा चैप्टर आसान लगा आपको? चैप्टर आसान लगा, देखो हर एक जर्नी का एक अपना खासियत होता है. I've always believed in, you know, giving my 100% in whatever I do. So, ऐसा कभी भी मुझे कुछ भी आसान पसंद नहीं है. Somehow, I just like things when they are difficult. So, which is, I don't know, weird. Then I cry, oh no, दुख रहा है, ये वो हो रहा है. But then, it's, there's a beauty in doing things that are difficult because we grow. हम चीजें आसान चीजें करते रहेंगे तो वहीं रह जाएंगे जहाँ हैं. तो जो भी काम किया है, ब्लॉगिंग हो या इंजीनियरिंग हो या एक्टिंग हो, आई हैव ऑलवेज ट्राई टू गिव माई 100%, क्योंकि वो जर्नी ही सबसे ब्यूटीफुल होती है. इतना आउटकम का मुझे कोई वो नहीं है, मैं सोचती नहीं हूँ कि इसके बाद क्या होगा क्या नहीं होगा. लेकिन इफ आई एम नॉट एन्जॉइंग व्हाट आई एम डूइंग राइट नाउ, इफ आई एम नॉट गिविंग माई कम्प्लीट माई 100%, देन इट्स नॉट सेटिस्फाइंग. सो इवन इफ इन अ सीन इफ आई फील दैट मेरा 100% छूट गया है, या मैं कुछ भी काम करती हूँ मेरा थोड़ा बहुत छूट गया, सो आई एम नॉट सैटिस्फाइड. सो आई एम मोस्टली डिससैटिस्फाइड विद माय वर्क. बट दैट्स द थिंग, आई थिंक हार्ड वर्क डिफरेंशिएट नहीं हो सकता. आप जो भी काम कर रहे हो पूरे मेहनत से करना चाहिए. तो दैट्स व्हाट आई ऑलवेज फॉलो. मेरा सवाल राइटर माली जी से है. माली सर, हाँ सर, सवाल ये है कि सर ये जो आपने यू केम अप विद दिस आइडिया, जो स्टूडेंट अपना जीत या धैर्य क्यों खो देते हैं, जो उनको आत्महत्या करनी पड़ती है आज के दौर में, अगर आपके जैसे मजबूती की बात करें जैसा आप इस सीरियल में दिखाना चाह रहे हो, वैसी मजबूती आए तो आज युवा जो हैं अपने लक्ष्य से भटक जाते हैं, जो भी लक्ष्य है उनका, और वो आत्महत्या के कगार पे क्यों पहुंच जाते हैं? सो डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल है इमेजिन करना भी कि खुद की जान लेना. आई थिंक इट टेक्स अ लेवल ऑफ डिप्रेशन और गिविंग अप ऑन लाइफ. इट्स अ वेरी सेंसिटिव टॉपिक. आई मीन आई कांट इवन इमेजिन कि क्या बीती होगी किसी इंसान पर कि वो इस हद तक जा सकते हैं. लेकिन इट्स नॉट जस्ट अबाउट इंजीनियरिंग एंड मेडिकल. आई थिंक इवन मैंने एक्टर्स भी कितने कितने जगहों पर हमने सुना है कि वो प्रेशर जो बन जाता है सोसाइटी में, एक वो बन गया ना परफेक्शन के अलावा और कुछ चलेगा ही नहीं, सब कुछ परफेक्ट होना चाहिए. और सोसाइटी कहे या खुद से भी लोग प्रेशर ले लेते हैं अपने आप पर भी. कभी फैमिली का प्रेशर होता है, कभी दोस्तों का पीयर प्रेशर होता है, बहुत कुछ होता है. आई थिंक एज ह्यूमन बीइंग्स वी कैन ओनली हैव मोर एम्पैथी फॉर ईच अदर. लिसन, हम लोग आजकल इतने रश में रहते हैं, जीते भी नहीं है ठीक ढंग से, अपने ही सपनों में अपने ही इसमें खोए हुए, बाजू वाला क्या बोल रहा है नहीं सुनते है ध्यान से. सो एज इंडिविजुअल्स आई थिंक, आई डोंट नो, आई कांट स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ एनीबडी एल्स, बट एज इंडिविजुअल्स वी कैन बी मोर एम्पैथेटिक, वी कैन लिसन
कोई अपनी तकलीफ शेयर कर रहा है तो सुन लो, एडवाइस देने की घाई मत करो, सुन लो क्या कहना चाहता है, ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट दे आर गोइंग थ्रू. लैक ऑफ एम्पैथी एंड जितने बिजी होते जा रहे हैं लोग दिन पर दिन, आई थिंक द डिस्टेंस बिटवीन पीपल इज इंक्रीजिंग, पीपल आर गेटिंग मोर लोनली. So there are a lot of topics, I think there are a lot of things that lead to suicide. So it's a very vast and sensitive thing to comment on. But I think we can start from empathy. Aapne khud jab engineering ki taiyari kari thi, aapke samne... Solo? Hold. Sir, look here, center. काजल का दिल कितना जिद्दी दिखने वाला है हम सबको. काजल का दिल तो बहुत जिद्दी है, आई थिंक शो में सबसे ज्यादा जिद्दी तो काजल का ही दिल है, क्योंकि इमेजिन करिए आंखों की रोशनी जाना कितनी बड़ी बात है और उसके बावजूद भी वो अपने सपने पूरे करने वाली है, तो डेफिनेटली काजल का दिल तो बहुत ज्यादा जिद्दी है. क्योंकि ब्लाइंड रोल प्ले करना इज वेरी लाइक वेरी रिस्की एंड ऑल्सो वेरी मतलब हार्ड. कितना प्रेप अप और कितना वर्कशॉप आपको लेना पड़ा बिफोर स्टार्टिंग द शूट? मैंने खुद से तो प्रैक्टिस की है और शो में भी मुझे काफ़ी चोटें आ चुकी है टू बी ऑनेस्ट, क्योंकि इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कीप योर आइज ओपन एंड फिर भी ब्लाइंड अटैक करना, क्योंकि चीज़ें दिख रही है तुम्हें लेकिन वो एक इमेजिनेशन की जोन में जाना पड़ता है कि सब कुछ ब्लैक है आसपास, और जब आप वैसे सोचने लगते हो तो एकदम से पैनिक आ जाता है, क्योंकि बचपन से भी जो चीज़ें हमने की हुई होती है वो भी नहीं कर पाते सही से, खड़े भी नहीं हो पाते, बैलेंस नहीं कर पाते, तो बहुत ही ज़्यादा मुझे और भी वर्क करना है इस पर, बहुत ज़्यादा काम करना है, क्योंकि शो में अभी तक ब्लाइंडनेस वो आई नहीं है, वो काफ़ी टाइम बाद वो ब्लाइंड होने वाली है, तो वो जर्नी है, तो उसी जर्नी के साथ मेरी प्रेपरेशंस भी धीरे धीरे बढ़ने वाली है. काजल्स रोल इज वेरी स्ट्रॉन्ग रोल, मतलब हाउ ग्लैड यू फील दैट यू आर पार्ट ऑफ इट? आई फील रियली ऑसम, आई फील रियली ग्रेट कि ऐसा एक कैरेक्टर लिखा गया है जो हेल्पलेस नहीं है, वो ऐसी लड़की नहीं है जिसे किसी ना किसी की मदद की ज़रूरत पड़ती है या वो खुद से कुछ कर नहीं पाती, वो सब कुछ कर लेती है, जो दिल में आया सब कर लेती है, जो भी ठान लिया वो ज़रूर पूरा करती है, तो ये इतना स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है कि मुझे भी एक पॉजिटिविटी के जोन में लेकर जा रहा है ये कैरेक्टर एज मेघा. आई एम बिकमिंग अ मोर हैप्पियर एंड मोर स्ट्रॉन्गर पर्सन, सो इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल कैरेक्टर. क्योंकि काजल का दिल जिद्दी तो हम जान चुके हैं, बट मेघा का दिल कितना जिद्दी है अगर कंपेयर किया जाए काजल से? तो मेघा का दिल धीरे धीरे जिद्दी बढ़ता गया जैसे वो बड़ी होती गई, मुझे एक्टर बनने की तो जिद थी जो फाइनली अब कम्प्लीट हो गई है. तो बचपन से मैंने इंजीनियरिंग की हुई है, मैं हमेशा पढ़ाई में अच्छी थी और मैं एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी करती थी, एक डांसर भी हूँ, तो हमेशा से जो चीज़ें पसंद है वो करती आई हूँ, पर फाइनली वो एक जिद थी कि एक ना एक दिन एक्टर बनना है, टीवी पर आना है, और फाइनली वो जिद कम्प्लीट हो गई. क्योंकि आज लॉन्च में हमने देखा कि आपने ब्लाइंड पीपल्स के साथ डांस किया, कितना इंस्पिरेशन आपने उस टाइम गैदर किया जब? मुझे गूज़बम्स आ गए थे, इट वॉज अ वेरी वेरी ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस. मैं सोच भी नहीं पाती हूँ कि कैसे बिना देख के उन्होंने सब कोऑर्डिनेशन के साथ डांस कर लिया, और मुझे भी बहुत अच्छा लगा उनके साथ आँखों पर पट्टी बांध कर डांस करने में, मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, मैंने उनके साथ प्रैक्टिस किया और वो बहुत ही ब्यूटिफुल फीलिंग है कि आपको सिर्फ म्यूजिक सुनाई दे रहा है और आप कुछ नहीं देख पा रहे हो, इट्स लाइक डांसिंग लाइक नो वन इज वॉचिंग, इट्स अ ब्यूटिफुल फीलिंग. एट द सेम टाइम इट्स रियली हार्ट टचिंग कि मैं तो खैर 2-3 मिनट के लिए आँखें बंद कर लूँगी, लेकिन जो बिल्कुल देख नहीं पाते हैं उनके लिए कितना मुश्किल है ये कुछ भी करना, एक छोटा सा काम भी करना बहुत मुश्किल है, सो बहुत ज़्यादा महसूस कर पा रही हूँ उनका दर्द. क्योंकि
obviously shooting start ho chuki hai, kitna maza aa raha hai, matlab co-stars ke sath kaam karne kitna fun hai, kitna masti ho rahi hai, bahut maza aa raha hai. In fact maine imagine nahi kiya tha ki set par itna maza aane wala hai. Pura cast and crew bahut amazing hai, especially director Shashank sir is like the best person to work with. I feel he's bringing out the actor in me. Unhone mujhe bahut help kiya hai. और आई थिंक एवरी एक्टर विल अग्री टू इट कि वो सीन को बहुत खूबसूरत बना देते हैं. सो ही इज़ अ ब्रिलियंट डायरेक्टर टू वर्क विथ. आई एम ब्लेस्ड टू वर्क विथ हिम. एट द सेम टाइम मेरे को एक्टर्स सब बहुत अच्छे हैं. सब बहुत सिंस इट्स माई फर्स्ट शो एवरीबडी गिव्स मी देयर इनपुट्स. मुझे सिखाते हैं, छोटी छोटी चीज़ें बताते हैं, सेट पर ऐसे होता है वैसे होता है. तो हर रोज़ कुछ नया सीखने को मिलता है, बड़ा मज़ा आता है. स्पेशली रोहित तो बहुत ज़्यादा फनी है, सेट पर सबको हंसाता रहता है. और शोएब भी बहुत सिंसियर है, उसके साथ काम करने में बहुत मज़ा आता है, बहुत अच्छा एक्टर है वो. तो इट्स अ वेरी वेरी गुड एक्सपीरियंस. बहुत जल्द 12 तारीख से शुरू होने वाला है दिल ये जिद्दी है, मंडे टू फ्राइडे शाम 7:30 बजे. तो प्लीज देखेगा, मेरा पहला शो है. थैंक यू सो मच. इट फील्स अमेजिंग because the show, the story says itself that you know it promotes something which is very inspiring. So is show ka hissa banne ke liye main khud bahut excited tha, aur ab jab ye show sabke samne aane wala hai to aur zyada excitement badh gaya, and I'm really happy that I'm part of this show. मतलब लाइक क्योंकि मैंने थिएटर बैक स्टेज किया है तो इट वाज इजी फॉर मी टू प्ले दिस कैरेक्टर ऑन. देखिए एज एन एक्टर मेरे लिए चैलेंजिंग तो था क्योंकि मैं पर्सनल लाइफ में रोचक जैसा हूँ नहीं. आई एम वेरी इंट्रोवर्ट काइंड ऑफ पर्सन एंड आई लाइक टू बी इन माय जोन एंड मूवफर्ट किस्म का हूँ नहीं. रोचक एक ऐसा बंदा है जो मूवफर्ट है, किसी को भी कुछ भी बोल देता है मुँह पे. और सो आई वॉज मुझे थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ी कैरेक्टर को बनाने के लिए, उसकी कैरेक्टरिस्टिक जो हाथ पकड़े घड़ी पकड़ेगा या करेगा. तो कहीं ना कहीं ट्रेनिंग ने मुझे हेल्प ज़रूर किया, बट मोस्टली इनपुट था मेरा और जो टीम का है. सो दैट्स हाउ आई बस. ओके, पहली चीज़ तो मैं मूवफट हूँ नहीं और रोचक बहुत मूवफट है, ये नहीं मिलता. दूसरा हर चीज़ पे कसम खाता है रोचक, मैं नहीं खाता. सो ये तो नहीं है सिमिलैरिटीज़ ये है दूसरे के इज़ अ वेरी नाइस फ्रेंड, ऑनेस्ट फ्रेंड है. तो आई हैव ऑलवेज बीन ऑनेस्ट टू माय फ्रेंड्स, डजेंट मैटर दैट दे हैव बीन डिसऑनेस्ट इन लाइफ. बट या एंड दूसरी चीज़ जो मिलती है कि फोकस्ड है, ज़िद्दी है अपने टैलेंट के लिए, अपने काम के लिए. सो दैट्स इट्स लाइक अमेजिंग टू वर्क विद. और हम दोनों के सीन्स काफ़ी ज़्यादा साथ में सीन्स होते हैं तो काफ़ी अच्छे से जेल करते हैं हम लोग. वी शेयर अ गुड लाफ टुगेदर, वी आर लाइक हम लंच साथ में करते हैं, इफ़ यू आर शूटिंग नाइट शिफ्ट तो डिनर भी साथ में करते हैं. एंड इट्स रियली अमेजिंग, शी इज़ अ रियली गुड फ्रेंड इन रियल लाइफ टू समय. या यार ये तो गलत है. ऐसा जो वो ऑफ स्क्रीन करती है और मैं नोटिस करता हूँ, वो बहुत ज़्यादा एक्चुअली यू नो फोकस्ड है अपने काम के लिए. तो वो एनी उस वो लॉस्ट रहती है. जैसे मैं कुछ बात भी कर रहा हूँ ना तो मुझे पता नहीं होता कि वो लॉस्ट है अपनी इस लाइन्स में या अपने सीन में. बस बोलती है हाँ क्या बोल रहा था तू, कुछ नहीं, पूरी बात खत्म होने के बाद. तो ये आई हैव नोटिस. एंड दूसरा कि दूसरा अभी तक तो ऐसा कुछ नोटिस नहीं किया है. रोहित इज़ अ वेरी चिल्ड आउट गाय, ही इज़ लाइक वेरी इज़ एन अमेजिंग फ्रेंड. और हम दोनों के ज़्यादा सीन्स साथ में होते नहीं है, बहुत कम सीन्स हमारे मेरे और रोहित के साथ में होते. जितना भी वी हैव स्पेंड टाइम टुगेदर तो उसमें इज़ एन अमेजिंग गाय, इज़ रियली पॉजिटिव और बहुत एनर्जेटिक है एंड इट्स नाइस ह्यूमन बींग. ये शो एक्चुअली मेरे लिए ही बहुत ज़्यादा मायने रखता है क्योंकि दिस शो इज़ अ वेरी डिफरेंट टॉपिक. ये शो जैसे कि मैं बार बार बोल रहा हूँ कि रुलाने के लिए नहीं आ रहा है, ये इंस्पायर करने के लिए आ रहा है, मोटिवेट करने के लिए आ रहा है. तो अगर कोई भी हो इस शो को देखेगा आपको एक पॉजिटिव चीज़ जानने को मिलेगी, सीखने को मिलेगी और एक बहुत अच्छी कहानी है. तो प्लीज़ देखेगा. थैंक यू सो मच.
तीन क्वेश्चन खेलते ना, मजा आएगा। थैंक यू। आई एम रियली ग्लैड आपको प्रोमो पसंद आया और आई एम रियली हैप्पी एंड ग्रेटफुल टू बी अ पार्ट ऑफ दिस शो बिकॉज इट्स सो इंस्पायरिंग एंड काफ़ी मज़ा आएगा आपको ये शो देखने से। एज प्रोमो से आपको पता चल गया होगा कि एक अंधी लड़की की कहानी है, कैसे वो अपने गोल्स को अचीव करती है। सो आई होप ये स्टोरी आपको काफ़ी इंस्पायर करे। सी टू बी वेरी ऑनेस्ट यार, आप जब थोड़ा काम कर लेते हो टीवी में तो चैलेंजिंग जैसा होता नहीं है कुछ ऐसा शब्द। यू जस्ट गो विद द फ्लो, एक्टिंग हो जाती है सेट पे एंड कुछ एक्स्ट्रा जो आपको नहीं आता है उस कैरेक्टर अगर वो डिमांड कर रहा है तो ऑब्वियसली मेहनत है। जैसे इस कैरेक्टर में डांसिंग है जो मुझे इतना अच्छा नहीं आता है, मैं डिसेंट डांसर हूँ तो मुझे सीखने का मौका भी मिल रहा है एंड आई एम रियली डूइंग इट। आई थिंक मैं सीख रहा हूँ और ये एक और चीज़ मेरे टैलेंट में ऐड कर रहा हूँ कि मुझे डांसिंग भी आती है। सो इस शो से मुझे वो भी फ़ायदा हुआ। डेफिनेटली यार, मैं जीन्स वीन्स तो पहनता नहीं, मैं शॉर्ट्स में रहता हूँ, मैं अपने ही जोन में रहता हूँ। लेकिन ठीक है, कैरेक्टर जब आता हूँ मैं कैमरा के सामने कुछ प्ले करता हूँ तो डेफिनेटली जो भी पहनता हूँ या जो भी करता हूँ मैं कैरेक्टर में घुस जाता हूँ। कोशिश यही रहती है मेरी एंड कपड़े वैसे बुरे नहीं, अच्छे कपड़े पहनने को मिले हैं मुझे शो में। मैं बहुत मज़ा आ रहा है मुझे इस बार के। जनरली मैं कहूँगा हमारे सीज़न से ये वाला सीज़न ज़्यादा बेटर है, मैं जनरली कहूँगा। एंड आई एम लविंग द वे सिद्धार्थ शुक्ला इज प्लेइंग, आई एम लविंग देयर फ्रेंडशिप आसिम एंड सिद्धार्थ शुक्ला। एंड आई हैव वर्कड विद देवोलीना, शी इज़ प्लेइंग माई मॉम इन साथिया एंड पता नहीं वो शो से बाहर हो गई हैं अभी दिखाया, लेकिन आई होप कुछ ऐसा हो कि वो शो में जी सीक्रेट रूम में ऐसा सुनने को आया वो घर में वापस चले जाएँ। तो आई होप कि वो काफ़ी अच्छा खेलेंगी क्योंकि जितना मैं उन्हें जानता हूँ शी इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। आई होप वो जीतें शो, दिल से मैं चाहता हूँ वो जीते, दिमाग से चाहता हूँ सिद्धार्थ शुक्ला जीते। या जस्ट लास्ट खत्म करते हैं। आई थिंक मैं फैंस को यही कहना चाहूँगा कि दिल ये ज़िद्दी है, आप लोग इसलिए भी देखिए क्योंकि अगर आपका दिल ज़िद्दी नहीं है तो प्लीज़ उसे ज़िद्दी बनाइए, जो करना कीजिए और आपके जो गोल्स हैं उसको प्लीज़ अचीव कीजिए। डोंट जस्ट सिट आराम से, डोंट बी लेज़ी, बहुत छोटी सी लाइफ है, आपको गोल्स अचीव करने चाहिए एंड जस्ट मेक योर फैमिली प्राउड एंड यू आर जस्ट गो किल इट। थैंक यू।